हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू जेसीएम इंस्टीट्यूट। आज की वीडियो में हम एक न्यू सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं एंशिएंट हिस्ट्री के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, उसका पार्ट 1 आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और इस वीडियो में हम 20 क्वेश्चंस पहले देखेंगे। ये क्वेश्चंस एसएससी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहेंगे। काफ़ी सारे क्वेश्चंस रिपीटेड क्वेश्चंस रहेंगे इसमें, जो कि आपको एसएससी के एग्ज़ाम में, किसी भी एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेयर हैज़ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मोनोलिथिक स्टैचू ऑफ बुद्धा बीन इंस्टॉल्ड। वर्ल्ड का सबसे बड़ा बुद्धा का स्टैचू, मोनोलिथिक स्टैचू कहाँ पे इंस्टॉल्ड है? बमियान में, हैदराबाद में, कैंडी में या फिर लहासा में? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है बमियान में। वर्ल्ड का लार्जेस्ट मोनोलिथिक स्टैचू बुद्धा का बमियान में इंस्टॉल्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द हड़प्पन सिविलाइजेशन वॉज डिस्कवर्ड इन द ईयर। हड़प्पन सिविलाइजेशन को कब डिस्कवर किया गया, कब खोजा गया? 1935 में, 1942 में, 1901 में या फिर 1922 में? तो ये डिस्कवर हुआ हमारा हड़प्पन सिविलाइजेशन 1922 में, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द टाइटल इंडियन नेपोलियन हैज़ बीन अटैच्ड टू। इंडियन नेपोलियन किसको बोला गया है? ये टाइटल इंडियन नेपोलियन किस किंग को दिया गया था? चंद्रगुप्त मौर्य को, समुद्रगुप्त को, चंद्रगुप्त वन को या फिर हर्षवर्धन को? तो इंडियन नेपोलियन के नाम से जाना जाता था समुद्रगुप्त, सेकेंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द अजीविकास क्या थी? सेक्ट कंटेम्प्रेरी टू द बुद्धा, सेकेंड ऑप्शन ब्रेक अवे ब्रांच ऑफ द बुद्धिस्ट, थर्ड सेक्ट फाउंडेड बाय द चार्वाका, फोर्थ सेक्ट फाउंडेड बाय द शंकराचार्य। तो अजीविका जो थी वो थी हमारी सेक्ट कंटेम्प्रेरी टू द बुद्धा, फर्स्ट ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, द ऑर्गेनिक रिलेशनशिप बिटवीन द एंशिएंट कल्चर ऑफ द इंडस वैली एंड हिंदुइज्म ऑफ टुडे इज प्रूव्ड बाय द वर्शिप ऑफ। आज के हिंदूज में और एंशिएंट कल्चर था जो इंडस वैली के लोगों का, उसमें क्या चीज़ कॉमन है? वो किस चीज़ की पूजा करते थे? ये जो ऑर्गेनिक रिलेशनशिप है ये इन दोनों में कॉमन है। तो फर्स्ट ऑप्शन है पशुपति, इंद्र एंड द मदर गॉडेस, सेकंड स्टोन्स, ट्रीज एंड एनिमल्स, थर्ड विष्णु एंड लक्ष्मी, फोर्थ शिवा एंड शक्ति। तो इसका ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, स्टोन्स, ट्रीज एंड एनिमल्स। इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो भी स्टोन्स, ट्रीज और एनिमल्स की पूजा करते थे, और आज के हिंदुइज्म में भी इनको माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ वॉज बर्मा नाउ म्यांमार नोन टू एंशिएंट इंडियंस। बर्मा, जिसको कि अब म्यांमार के नाम से जाना जाता है, उसको एंशिएंट इंडियन में किस नाम से जाना जाता था? माल्या मंडलम, यवद्वीपा, स्वर्ण भूमि या फिर स्वर्ण द्वीपा? तो इसको जाना जाता था स्वर्ण भूमि के नाम से। बर्मा को, जो कि अभी म्यांमार है, उसको स्वर्ण भूमि के नाम से जाना जाता था एंशिएंट इंडियंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद हुम इज जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन एसोसिएटेड। जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन किसके साथ एसोसिएटेड है? कौन से किंग के साथ? रुद्रदमन, बिंबिसारा, चंद्रगुप्त टू या फिर गौतमीपुत्र सतकर्णी? तो ये एसोसिएटेड है रुद्रदमन के साथ। जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन इज एसोसिएटेड विद रुद्रदमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा यूनिवर्सिटी वॉज अ ग्रेट सेंटर ऑफ लर्निंग, स्पेशली इन। नालंदा यूनिवर्सिटी जो है वो एक ग्रेट सेंटर माना जाता है लर्निंग का, किस चीज़ में? बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, वैष्णविज़्म या फिर तंत्र? तो ऑप्शन 1 इज द करेक्ट आंसर, बुद्धिज़्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, द रथ्स ऑफ महाबलीपुरम वॉज बिल्ट ड्यूरिंग द रेन ऑफ द। महाबलीपुरम के जो रथ थे वो किसके टाइम में बनाए गए? पल्लव्स के, चोलास के, राष्ट्रकूटस के या फिर पल्लव्स के? तो महाबलीपुरम के रथ बनाए गए पल्लव्स के टाइम पे, पल्लव किंग्स के टाइम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज हेल्ड एज द गॉड ऑफ मेडिसिन बाय द प्रैक्टिशनर्स ऑफ आयुर्वेदा। आयुर्वेदा के जो प्रैक्टिशनर्स हैं वो गॉड ऑफ मेडिसिन किसको मानते हैं? सुश्रुता को, चायवना को, धनवंतरी को या फिर चाणक्य को? तो थर्ड ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, धनवंतरी। गॉड ऑफ मेडिसिन धनवंतरी। Which was the only Indus site with an artificial brick dockyard? आर्टिफिशियल ब्रिक डॉकयार्ड के साथ कौन सी इकलौती इंडस साइट थी? आर्टिफिशियल ब्रिक डॉकयार्ड कौन सी साइट में पाया गया एक्चुअली? लोथल में, कालीबंगन में, हड़प्पा में या फिर मोहेंजोदारो में? तो फर्स्ट ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, लोथल वॉज द ओनली इंडस साइट विद एन आर्टिफिशियल ब्रिक डॉकयार्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विच डायनेस्टी सक्सीडेड द चालुक्याज इन द वेस्टर्न इंडिया? चालुक्याज के बाद वेस्टर्न इंडिया में कौन सी डायनेस्टी ने सक्सीड किया, कौन सी डायनेस्टी उसके बाद आई चालुक्याज के बाद? चोलास, काकतियास, पल्लव्स या फिर राष्ट्रकूटास? जो चालुक्याज के बाद आए थे राष्ट्रकूटास, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप टू वेयर डिड चंद्रगुप्त मौर्यज एम्पायर एक्सटेंड इन द नॉर्थ वेस्ट? नॉर्थ वेस्ट में चंद्रगुप्त मौर्य का एम्पायर कहाँ तक एक्सटेंड हुआ? रावी रिवर, इंडस रिवर, सतलुज रिवर या फिर हिंदू कुश रेंज? तो ये एक्सटेंड हुआ था इंडस रिवर तक। चंद्रगुप्त मौर्यज एम्पायर एक्सटेंडेड टू इंडस रिवर इन द नॉर्थ वेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंस इलारा कॉन्कर श्रीलंका इन द 2nd century BC विद विच ऑफ द फॉलोइंग डायनेस्टीज ऑफ द्रविड़ रूलर वॉज ही एसोसिएटेड? प्रिंस इलारा ने श्रीलंका को कॉन्कर कर लिया था, अपने कब्जे में ले लिया था 2nd century BC में। तो इनमें से कौन सी डायनेस्टी है द्रविड़ रूलर की जिसके साथ वो प्रिंस इलारा एसोसिएटेड था? चेरा, चोला, पांड्या या फिर पल्लव? तो वो एसोसिएटेड है चोला के साथ। चोला डायनेस्टी का रूलर था द्रविड़ रूलर जिसके साथ वो एसोसिएटेड था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षवर्धन ऑर्गेनाइज्ड हिज रिलीजियस असेंबली एट? हर्षवर्धन ने अपनी रिलीजियस असेंबली कहाँ पे ऑर्गेनाइज की थी? मथुरा में, प्रयाग में, वाराणसी में या फिर तमरालीपत में? तो उन्होंने की थी प्रयाग में अपनी रिलीजियस असेंबली ऑर्गेनाइज हर्षवर्धन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स वॉज एब्सेंट इन द टेराकोटास ऑफ द इंडस सिविलाइजेशन? इन डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स में से कौन सा एनिमल है जिसे जो इंक्लूडेड नहीं है इंडस सिविलाइजेशन में? बफेलो, शीप, काऊ या फिर पिग? तो काऊ उस टाइम पे एब्सेंट होती थी, काऊ पिक्चर में नहीं थी इंडस सिविलाइजेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच अमंग द फॉलोइंग इज द सेकेंड बुक ऑफ द बुद्धिस्ट? बुद्धिस्ट की सेकेंड बुक कौन सी थी? उपनिषद, वेदस, त्रिपिटका या फिर झटकास? तो बुद्धिस्ट की सेकेंड बुक थी त्रिपिटका, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, द ग्रेटेस्ट डेवलपमेंट इन द कुशाना पीरियड वॉज इन द फील्ड ऑफ? सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट किस फील्ड में हुई कुशाना पीरियड के टाइम पे? रिलीजन में, आर्ट में, लिटरेचर में या फिर आर्किटेक्चर में? तो ये हुई थी आर्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु वॉज द फर्स्ट नॉन गुप्ता रूलर? सबसे पहला गुप्ता रूलर कौन था? श्रीगुप्ता, चंद्रगुप्ता वन, घटोत्कच या फिर कुमार गुप्ता वन? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है फर्स्ट ऑप्शन, श्रीगुप्ता वॉज द फर्स्ट नॉन गुप्ता रूलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच वॉज द ओनली इंडस सिटी विदाउट अ सीतादल? सीतादल के बिना कौन सी इकलौती इंडस सिटी है जहाँ पे सीतादल नहीं था? कालीबंगन, हड़प्पा, मोहेंजोदारो या फिर छानूदारो? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर फोर्थ ऑप्शन, छानूदारो वॉज द ओनली इंडस सिटी विदाउट अ सीतादल। तो आज की वीडियो के 20 क्वेश्चन हमने इस वीडियो में कवर किए। आज की वीडियो में इतना ही। जेसीएम इंस्टीट्यूट का यूट्यूब पे पेज आपको मिल जाएगा, उसमें और भी काफ़ी सारी हमारी स्टैटिक जीके की, मैथ्स की वीडियोस प्रेजेंट हैं, वो सब जाके आप देख सकते हैं। आज की वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट हम आपके लिए जल्दी ही लेकर आएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।